राधे राधे। आज हम जयपुर का असली स्वाद ढूंढने निकले हैं। यहाँ का टेस्ट दिल से बनता है, हाथ से नहीं। थोड़ी सी मिट्टी, थोड़ी सा मसाला और बहुत सारी प्यार की खुशबू। दाल बाटी चूरमा बस एक डिश नहीं, राजस्थान की पहचान है। सिंपल, अर्थी, कंफर्टिंग, यही तो जयपुर का मैजिक है।